आशीष, आई एम सॉरी, आई एम रियली सॉरी। आई डोंट नो कैसे। इट्स नॉट ओके, आई नो इट्स नॉट ओके। मुझे नहीं पता कैसे क्यों, बट आई नो दैट आई रियली। मत परेशान कर ले, मैं समझता हूँ। बस कुछ तो बोलो, चिल्लाओ मुझ पे, लड़ो मुझसे, उल्टा सीधा बोलो मुझे। माफ करो ना करो, मुझे माफी तो मांगने दो। माफी मांगने की कोई बात ही नहीं। मुझसे बेटर और कौन समझ सकता है? फीलिंग्स बदल जाती है, और वैसे भी लड़के क्या पाएगा, जो हुआ वो बदल तो नहीं जाएगा ना।